4 रुपए में? 4 रुपए में इतना सारा देता है, वो भी आज के जमाने में? हट! अरे भाई, 4 रुपए में गिल्ली डंडा का गिल्ली और सल्ली बोटी का सल्ली नहीं मिलेगा। ए छोड़ो, टेबल साफ कर बराबर। 4 रुपए में पेपरमिंट का प्लास्टिक तक नहीं मिलेगा। ये क्या है, मावा केक? मैं 4 रुपए में सूंघने तक नहीं देता क्या है? ए भाई, तू मेरे को उल्लू समझ रहा है? यकीन मानिए, वोडाफोन से 4 रुपए में मिले 100 SMS, 40 मिनट तक के नाइट कॉल, 7 से 10 मिनट तक के लोकल या एसटीडी कॉल और बहुत कुछ। इनमें से चुनने के लिए कॉल कीजिए 121